ये आज मेरा पहला दिन है और मैं कॉन्फिडेंटली मतलब पहले डर रहा था कि मैं गाड़ी कैसे चलाऊंगा, कैसे क्या करूँगा, लेकिन आफ्टर 15 मिनट्स और 20 मिनट्स मैं अच्छे से अभी गाड़ी को चला रहा हूँ। मेरा पहला दिन है, लेकिन मुझे लग रहा है कि 7 दिन बाद में शायद मैं पूरी तरीके से वेरी अफ्रेड दैट हाउ आई ड्राइव द कार, बट आफ्टर लर्निंग दिस इज माई फर्स्ट डे एंड आई एम ड्राइविंग द कार. I am so happy and I am confident that after 7 days I will go fully. Thank you. Bye.